बचपन से ही हमें ये सिखाया गया है कि बाई का साउंड या होता है और बाई एक कॉन्सोनेंट होता है, लेकिन कुछ वर्ड ऐसे भी होते हैं, चलिए मैं बताती हूँ। जैसे बाई ELLO, इसे हम पढ़ते हैं येलो। येलो में किसका साउंड आ रहा है? बाई में या का साउंड आ रहा है। ऐसे ही अगर CRY, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे? क्राई। क्राई तो किसका साउंड आ रहा है? आई का साउंड आ रहा है। M बाय माई, तो इसमें आई का साउंड आ रहा है। ऐसी SUNN, इसके लास्ट में लग गया वाई, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे? सनी। सनी तो किसका साउंड आ रहा है? ई का साउंड आ रहा है। तो ऐसा कैसे हो गया कि बाई को हम एज ए कॉन्सोनेंट भी पढ़ रहे हैं और एज ए वॉबल भी पढ़ रहे हैं। तो आज की क्लास में मैं ये क्लियर करने वाली हूँ बाई को कब हम एज ए कॉन्सोनेंट पढ़ेंगे और एज ए वॉबल पढ़ेंगे। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। क्लास पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि वाई को एज ए कॉन्सोनेंट साउंड कैसे यूज करेंगे। तो जैसे वाई को हमने बाई ELLO येलो, तो क्या है? बाई AK या, तो हम पहला साउंड क्या है इसमें? या। सबसे पहले हम कैसे पहचानेंगे कि बाई को हम कैसे या पढ़ना है? तो जब किसी वाक्य के शुरुआत में क्या आया है? वाई आए तो उसे हम या पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? या पढ़ेंगे। ठीक है, जैसे याक हो गया, येलो हो गया, यमी हो गया, फिर आता है लेयर LAYER। तो अब आप कहेंगे कि ये बाई तो बीच में आया है, तो इसमें तो पहले नहीं आया है, तो इसके रूल को भी हम समझ लेते हैं। इसके रूल को आप समझ गए होंगे कि किसी भी वर्ड में, किसी भी वाक्य में अगर बाई से शुरुआत हो रही है तो उसको हम या ही पढ़ेंगे। आप समझते हैं लेयर, तो लेयर क्या है? LAYER लेयर, तो इसमें बीच में क्या आ रहा है? वाई आ रहा है, तो इसका साउंड भी या आ रहा है। तो दो तरह के वर्ड होते हैं, एक सिंगल सिलेबल वर्ड और एक मोर सिलेबल यानी मल्टीपल सिलेबल वर्ड। तो लेयर जो है वो कितने सिलेबल में है? जैसे हम लिख के दिखाते हैं LAYER। तो सिलेबल का मतलब क्या होता है पहले मैं ये समझाती हूँ। अगर किसी भी वर्ड में एक से ज्यादा वाउल साउंड आए तो वो डबल या फिर मल्टीपल सिलेबल में आएगा। जैसे लेयर, तो इसको दो भाग में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला क्या हो गया? ले, और दूसरा क्या हो गया? ठीक, तो इसके ये दो सिलेबल हो गए, क्योंकि एक ही वर्ड में दो वाउल साउंड आई है। क्या है? एक ही वर्ड में दो वाउल साउंड का यूज करा गया है, तो इसको मल्टीपल सिलेबल भी बोल सकते हैं, डबल सिलेबल भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से अगर ऐसे भी समझते हैं, जब भी वाई से पहले या वाई के बाद वावल साउंड आए तो आप इस तरह से भी समझ सकते हैं, इसको भी हम या पढ़ेंगे। तो इस वाई को हम क्या पढ़ेंगे? या। अब आप समझेंगे फर्स्ट क्या है, अगर वर्ड में सबसे पहले वाई आता है तो उसका साउंड या होगा, और अगर वर्ड के बीच में यानी वर्ड के बीच में अगर पहले वाउल साउंड आए और बाद में भी वाउल साउंड आए तो उसका भी या प्रोनाउंस करेंगे यानी या पढ़ेंगे। आप समझते हैं कि वाई को एज ए वाउल हम कैसे पढ़ेंगे। ठीक है, तो अब हम समझेंगे लॉन्ग आई। जैसे CRY क्राई, क्या पढ़ेंगे हम? क्राई। MY माई, TRY ट्राई। तो इस तरह से के वर्ड को हम आई कब पढ़ेंगे ये भी जान लेते हैं कि अगर किसी वर्ड में किसी वर्ड के लास्ट में वाई आए लेकिन वो सिंगल सिलेबल वर्ड हो। कैसा हो? सिंगल सिलेबल वर्ड हो। कैसा हो? सिंगल सिलेबल वर्ड हो, तो वाई का साउंड क्या होगा? तो वाई का साउंड होगा आई। वाई का साउंड क्या होगा? आई। ठीक है, अगर किसी वर्ड में लास्ट में वाई आए लेकिन वो सिंगल सिलेबल वर्ड हो। सिंगल सिलेबल का मतलब आप समझ गए होंगे, मैंने बता दिया कि सिंगल सिलेबल वर्ड होता है, मल्टीपल सिलेबल वर्ड होता है। तो इसमें क्या है? सिंगल सिलेबल वर्ड है। जैसे CRY, तो हमने एक बार में बोल दिया क्राई, एक बार में बोल दिया ना क्राई। MY माई, TRY ट्राई, SHY साई, बोला साई। तो हमने एक ही बार में इसको बोल दिया, तो और लास्ट में भी इसके वाई है, तो हम इसको क्या पढ़ेंगे? लॉन्ग आई पढ़ेंगे। किसका साउंड होगा? लॉन्ग आई। तो आई होप लॉन्ग आई साउंड आप समझ गए होंगे। तो अब हम समझते हैं लॉन्ग ई साउंड हमें कब पढ़ना है।
तो इसके रूल को भी जान लेते हैं, जैसे SUNNY, तो क्या हुआ शनि। क्या पढ़ेंगे हम? सनी। किसकी मात्रा आ रही है लास्ट में? ई की मात्रा। VERY वेरी, ई की मात्रा आ रही है ना। FUNNY फनी, ई की मात्रा आ रही है। तो चलिए अब हम इसे भी जान लेते हैं कि ई का साउंड कब पढ़ेंगे। कि अगर किसी वाक्य में, इसका रूल है, अगर किसी वर्ड में लास्ट में वाई आए, लेकिन मैंने पहले भी रूल बताया था, लास्ट में वाई यहाँ पर भी है और लास्ट में वाई यहाँ पर ही है, लेकिन यहाँ का जो साउंड है वो आई है, लॉन्ग आई, लेकिन और इसका जो साउंड है वो लॉन्ग ई है। लास्ट में वाई आए लेकिन इसके सिलेबल कैसे हो? लेकिन उसका मल्टीपल सिलेबल हो। कैसा हो? लेकिन उसका मल्टीपल सिलेबल हो। मल्टीपल सिलेबल हो तो वहां क्या पढ़ा जाएगा? ई पढ़ा जाएगा। क्या पढ़ाएगा? लॉन्ग ई पढ़ा जाएगा। ठीक है, ई पढ़ा जाएगा। ठीक है, जैसे अब मैं इसके एग्जाम्पल बता देती हूँ, जैसे SUNNY, तो आप कहेंगे इसमें भी लास्ट में वाई है, इसमें भी वाई है, तो इसमें आ रहा है तो इसको हम कैसे पढ़ें? जैसे सनी हो गया, जैसे एग्जाम्पल हमने ले लिया SUNNY, तो मैंने क्या बताया? एक सिलेबल और मल्टीपल सिलेबल। तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे? दो सिलेबल में पढ़ेंगे। सन ई। क्या पढ़ेंगे? सन ई। दो साउंड आ रहे हैं क्योंकि एन के साथ वाई लग गया तो ये वाउल साउंड दे रहा है, और एस के साथ यू है तो इसमें भी दो वाउल साउंड हो गए। तो हम इसको दो तरह से पढ़ेंगे। जैसे एक आइडिया और है, ऐसे हम क्लैप कर सकते हैं। सनी को हम कैसे पढ़ेंगे? जैसे साई को हम पढ़ेंगे एक क्लैप में, साई। ठीक है, ट्राई। अब हम सनी को कैसे पढ़ेंगे? सन ई। दो क्लैप में पढ़ेंगे, सन ई, सनी। तो ये क्या हो गया? मल्टीपल सिलेबल हो गया। क्या इस तरह के हमें वर्ड देखने को मिले, जैसे फनी, हैप्पी, तो इसको हम दो सिलेबल में डिवाइड करेंगे, जैसे फन ई, फनी, फनी, वेरी। इसको हम एक साथ पढ़ रहे हैं माई, लेकिन इसको वेरी दो सिलेबल में डिवाइड कर रहे हैं। तो इस तरह के हम साउंड को क्या पढ़ेंगे? लॉन्ग ई का साउंड पढ़ेंगे। अब समझते हैं शॉर्ट ई साउंड के बारे में। तो GYM क्या हुई? जिम। ई का साउंड आ रहा है जिम। SYMBOL सिंबल। क्या रहा है? ई का साउंड आ रहा है सिंबल। CYST सिस्ट। लास्ट में ई का साउंड आ रहा है। अब समझते हैं हम यहाँ पर बाई को, ई साउंड को कैसे प्रोनाउंस करें। तो चलिए समझते हैं कि अगर किसी वर्ड में, इसका रूल क्या है? अगर किसी वर्ड में फर्स्ट लेटर के बाद वाई आता है, फर्स्ट लेटर के बाद वाई आता है, फर्स्ट लेटर के बाद वाई आता है, तो उसको हम क्या पढ़ेंगे? ई साउंड, यानी ई, छोटी ई साउंड पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? अगर किसी वर्ड में, जैसे जिम, किसका साउंड आ रहा है? जी में ई का साउंड आ रहा है, जिम। ठीक है, SYMBOL, क्या सिंबल, किसका साउंड आ रहा है? ई का। CYST सिस्ट, ई का साउंड आ रहा है। SYSTEM सिस्टम, ई का साउंड आ रहा है ना, ई सिस्टम। तो आई होप आप शॉर्ट ई का साउंड भी समझ गए होंगे। अच्छा, वाई का एक और वाउल साउंड होता है, वो होता है ए। क्या होता है? ए। तो चलिए अब इसको भी हम समझ लेते हैं। तो अगर वर्ड में हमें कहीं भी, चलिए इसके रूल को भी समझ लेते हैं। अगर कोई वर्ड कैसा वर्ड है? सिंगल सिलेबल वर्ड है। कैसा वर्ड है? सिंगल सिलेबल वर्ड है, सिंगल सिलेबल वर्ड हो, और उसके लास्ट में क्या आए? उसके लास्ट में AY आए, AY क्या है? और उसके लास्ट में AY आए। क्या है? AY आए, तो उसका साउंड क्या होगा?
उसका साउंड, उसको हम क्या पढ़ेंगे, ए। क्या पढ़ेंगे, ए। ए पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, ए पढ़ेंगे, ठीक है। यानी किसी वर्ड, कोई भी वर्ड हो लेकिन वो सिंगल सिलेबल वर्ड हो। सिलेबल का मतलब क्या होता है मैंने आपको समझा दिया। और किसी भी, कोई भी अगर वर्ड सिंगल सिलेबल वर्ड हो लेकिन उसके लास्ट में ए वाई आए, क्या है, ए वाई आए, तो उसके साउंड को हम क्या पढ़ेंगे, ए। क्या पढ़ेंगे, ए, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल की तरह समझ लेते हैं, जैसे एम ए वाई, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, मई नहीं पढ़ेंगे, ये मंथ होता है ना मई, तो इसको पढ़ेंगे मई। क्या पढ़ेंगे, मई। मई भी नहीं पढ़ेंगे, मई। क्या पढ़ेंगे, मई। डी ए वाई, डे, तो किसका साउंड आ रहा है लास्ट में, ए का साउंड आ रहा है, नहीं आ रहा है। पी ए वाई, तो इसको हम क्या पढ़ते हैं, पे। पे, ए का साउंड आ रहा है। एस ए वाई, से का साउंड आ रहा है, नहीं। तो किसी भी वर्ड में, यानी सिंगल सिलेबल वर्ड हो और उसके लास्ट में ए वाई आए, तो उस वाई को हम क्या पढ़ेंगे, एज ए वाउल साउंड ए पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, ए। से मैं, डे, पे, से, ठीक है। आई होप आज की क्लास में आप वाई के साउंड को समझ गए होंगे कि वाई को हमें या कब पढ़ना है, आई कब पढ़ना है, ई कब पढ़ना है, शॉर्ट ई कब पढ़ना है और ए कब पढ़ना है। वाई के कितने साउंड होती है, एक तो या साउंड होता है, ये कॉन्सोनेंट साउंड में आता है, और 4 इसके वाउल साउंड में आते हैं। यानी कि अगर वाई किसी भी वॉवल साउंड के साथ लग जाए तो उसका साउंड भी वॉवल हो जाता है। तो आई होप आज की क्लास आपको पसंद आई होगी और आपको ये क्लियर हो गया होगा कि वाई को हमें कब क्या पढ़ना है। तो क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे पेज को फॉलो जरूर कीजिए। थैंक यू।